नमस्कार बंधुगण, जय जगन्नाथ। स्वागत करुछि आपण मानकु आमर चैनल को 100 दिनर 100 जॉब सीरीज रो आज प्रथम दिन। आज जॉब अपडेट आसुछि रेलवे तरफ रो, जेउथिरे 22,000 टी वैकेंसी बाहरी छि। जदि आपण 10th पास किंबा ITI पास हेइथिबे ताहले ही जॉब अप्लाई करि पारिबे, जहार स्टार्टिंग सैलरी रही छि 18,000। एज लिमिट रही 18 रु 33 वर्ष। जॉब अप्लाई ऑलरेडी स्टार्ट हो जार शेष तारीख रोचे 20 फेब्रुआरी। तो जल्दी जल्दी अप्लाई कर दिंतु। यार सिलेक्शन प्रोसेस रोचे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एवं मेडिकल एग्जामिनेशन। अधिक जानिया पई डिस्क्रिप्शन एवं कमेंट सेक्शन रे लिंक अछि, जाइकी चेक कर दे पारिबे।